نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون وقال تعالى وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض وقال تعالى ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها وكما قال عليه الصلاة والسلام میرے پیارے بھائیو بار بار یہ بات کہی جاتی ہے کہ ہم دل سے شکر کریں ایک بات تو یہ ہے کہ ہم کتنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے دور آ گئے ہیں پھر ہمارے دور میں اللہ نے نبیوں والا کام شروع کر دیا یہ کام نبیوں والا کام ہے ہمیں قدردانی کرنے کی اللہ توفیق نے ہم سے نہ قدری ہو رہی ہے یقین ہم اس کام کا قدر نہیں کرتے چھوٹے چھوٹے کاموں پر اس کام کو تک قربان کرتے ہیں ہم اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے یہاں تفسیر مظہری میں یہاں لکھا ہے سلت من الاولین و قلیل من الاخرین کے تفسیر میں صحابہ سارے کے سارے نبوت کے رنگ میں رنگے ہوئے ہیں کیا مطلب صحابہ سارے ایک فکر نبی کے رنگ میں نبی کا جو فکر تھا صحابہ کا وہی تھا کوئی اور فکر نہیں تھا دنیا کے نقشے بنانا اور اولاد کے لیے یہ کرنا بس ہمیں اللہ نے جس کام کے لیے بھیجی ہے کلمہ ساری دنیا میں پہنچ جائے اور تابعین میں اکثر تبع تابعین میں توڑے یہ تین صدیوں کے بعد پھر امت نے یہ کام چھوڑا ہے امت نے چھوڑا ہے ہوا ہے لیکن اولیاء نے علماء نے کی پوری امت نے زمیندار دکاندار غریب امیر جوان بوڑھا یہ اللہ نے ہمارے زمانے میں دوبارہ زندہ یہ کسی کا کمال نہیں ہے اس رب کا احسان ہے اللہ ہمیں نہ قدری سے بچائے یہ جتنا دنیا میں بگاڑ ہے بی دینی کی وجہ سے اور بی دینی کیوں آئے ہیں دین کی محنت نہیں دین کی جس چیز کی محنت کم ہو جاتی وہ چیز ختم ہو جاتی ہے بازاروں میں کپڑے زیادہ ہے سبزیاں زیادہ ہے اور کارخانوں میں دن رات لگے ہیں چیزیں زیادہ ہے دین کی محنت نہیں ہے تو دین انسان کی زندگی سے نکل رہا ہے ابھی یہ توڑا توڑا الحمدللہ نقشے بن رہے ہیں یہ تو آٹھے میں نمک کے برابر اگر ہم صحیح محنت کرنے والے دنوں میں اللہ پاک پورے دنیا کے حالات کو بدلے گا یقین کرو اس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں اس کام میں اللہ نے تسہیر رکھی ہے انسانوں کے دلوں کے پھیرنے کا رائی ویڈ میں ایک بزرگ ہے نعیم صاحب وہ بہت پیارا جملہ استعمال کرتا ہے اللہ پاک کے راستے کی نقل و حرکت اور ایمان یقین کی دعوت یہ دو چیزیں اللہ پاک کے راستے کی نقل و حرکت اور ایمان یقین کی دعوت خود پیرنے والوں کے لیے اور جن میں پیرا کرتے ہیں ان کے دلوں کو اللہ پاک کے طرح پیرنے کا ذریعہ دل اللہ پیرا کرتا ہے زمین سے غلے اللہ اگاتے ہیں لیکن زمیندار کی محنت ذریعہ ہے رزق اللہ دیتے ہیں ذریعہ دکان زمیندار ملازمت ہے دینے والا تو ایک اللہ ہے تو ہمیں ایک تو شکر ادا کرنا چاہیے مولانا الیاس رحمت اللہ کی قبر اللہ نور سے بھر دے یہ جملہ دل پر لکھنے کی قابل ہے اللہ کے راستے میں حشاش بشاش پیرنا اللہ کو بہت پسند ہے آدمی خوش ہو رہا کہ میں بہت بڑے کام کے لیے نبیوں والے کام کے اس کا توڑا بھی بہت ہے اور بہت بھی توڑا ہے یہ نہیں کہ شب جمعے سے کیا ہوتا ہے تم شب جمعہ پابندی سے آیا کرو رات ضرور تمہیں آگے تبدیل کرے گا
लेकिन नीयत आगे जाने की हो। मेरे प्यारे भाइयों, जो हम जितने भी तबलीग लगाए हुए कोई भी असल को पहुंचा हो या नहीं है, मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हम दूसरी किसी को नमूना न बनाए, हमारे लिए नमूना मौजूद है, सहाबा किराम है। वहाँ पहुँचने की नीयत करें कि जिस सतह पर सहाबा ने किया हमें वहाँ पहुँचना है। चाहे जैसे एक छत को 100 सीढ़ियाँ है, एक छत है बहुत ऊंच, उसमें 100 सीढ़ियाँ, हम पहली सीढ़ी में है लेकिन नीयत ऊपर जाने की और चींटी के रफ्तार से भी ऊपर जा रहे, नहीं पहुंचे तो कयामत में उनके साथ अल्लाह हमारा हशर करे। यकीन करो अल्लाह बड़ा करीम है। वो नीयत के वजह से, नीयत हो और अजम हो हमें आगे जाने की, जो कर रहे उसको काफी न समझे, जो हम कर रहे जितना भी कर रहे ये कम है, आगे जाने की। और बुजुर्ग फरमाते जिसको इस काम से फलने का यकीन नहीं, वो इस रास्ते में चल नहीं सकता है। यकीन के बगैर आदमी चल नहीं सकता है। इस काम में बुनियादी चीज निकलने का मकसद किया है कि हमारे दिल सही हो जाए, हमारे दिल का यकीन सही हो जाए, हमारे दिल में एक अल्लाह आ जाए। यकीन करो ये बातें मेरे प्यारे भाई, हम तो झूठी मुंह बड़ी बात करते हैं, लेकिन बहुत बड़े बुजुर्ग मेरे इलम के मुताबिक बहुत बड़े हत्ता के मौली इलियास रहमतुल्लाह अलैह की भी उस्ताद है अशरफ अली तानवी रहमतुल्लाह, उसके बारे में कहते हैं फकीह है असर, अबू हनीफा असर, रशीद अहमद गंगूही, वो कहते हैं इंसान के सारे परेशानियों का ये तजुर्बा करे, इंसान के सारे परेशानियों का हल एक जुमले है कि मखलूक के हाथ में कुछ ना दिखे, मखलूक के हाथ में सब कुछ एक अल्लाह के हाथ में। ये बात नहीं, ये हकीकत है। मा यफ्ताहिल्लाहु लिन्नास मिन रहमतिन फला मुमसिक लहा, कुरान कह रहा है। कुरान को हम पढ़ते नहीं है, अगर पढ़ते हैं वैसे सरसरी पढ़ते हैं, कुरान से सबक नहीं लेते। मा यफ्ताहिल्लाहु लिन्नास मिन रहमतिन फला मुमसिक लहा, जिस पर अल्लाह पाक दरवाजे खोल दे इज्जत की, खुशी के, कामयाबी के, उसको कोई भी दुनिया में रोकने वाला नहीं। वा मा यमसिक फला मुरसिल लहू मिन बाद, और जिस पर अल्लाह बंद कर दे खुशी के, कामयाबी के, सेहत के, सारी दुनिया उस पर खोल नहीं सकते। नबी अलैहिस्सलाम के प्यारी दुआओं में फर्ज नमाज के बाद दुआ है, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अतैता, ला मानिअ ला नफी जिनसे, जिसको या अल्लाह तू देना चाहे सारी दुनिया उसको रोक नहीं सकती, उसे उसको जरूर मिलेगा। वला मुअतिया लिमा मनअता, और जिसको तू न देना चाहे सारी दुनिया उसको एक जरा भी नहीं दे सकती। ये दिल में बिठाने की बात है, मालूमात के दर्जे में नहीं है। मालूमात मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन साहब फरमाते थे कि कलमा जो है वो जुबान का नहीं है, दिमाग का नहीं है, दिल में बैठाने की है। जैसे एक आदमी के साथ क्लाशनकोव की गोली है, किया है क्लाशन, मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन साहब फरमाते थे एक आदमी ने कहा कि इससे शेर मरता है, क्या मरता है, दूसरे सीधा साधा आदमी ने गोली खरीदी और इस पर तजरीबा किया, बिल्ली पर फेंका हाथ से, बिल्ली लग भी गई, कुछ भी नहीं हुआ उसको, दौड़ गई। उसने कहा तू कहता है कि शेर मरता है, उससे तू बिल्ली भी नहीं मरी। उसने कहा तुमने कहा, उसने कहा मैंने पूरे जोर से इस तरह मारा। उसने कहा इसकी असल जगह क्लाशनकोव की नाली होती है, इसमें फिट करो फिर इसका असर। ये कलमा दिल में, शरहबील इब्ने हसना, सहाबा कोई आसमान से नहीं उतरे थे, यही आदमी थे, ये कलमा दिल में बसाया था। शराबील इब्ने हसना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सहाबा के साथ जरूर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पढ़ा करो। शराबील इब्ने हसना ईसाइयों के खेले के सामने खड़े हुए, वो खेले में बंद है, उनने कहा ए ए ए रूम के कुत्तों, मेरे जमात में ऐसे अल्लाह के प्यारे हैं कि अगर तुम्हारे किले की तरफ इशारा करेंगे तो तुम्हारे किले की दीवारें जमीन में धंस जाएगी, लिखा है किताब में। फिर अपनी उंगली उठाई, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर दिल से था, वो सारा किला जमीन पर नीचे आ गया। दिल में बैठाने, इसलिए रोजाना
अपने दिल को निशाना। मौलाना नज़रुल रहमान साहब फरमाते हैं कि दावत देते हो दूसरे को, निशाना सही रखो दिल को, अपने दिल को मनवाओ कि होता है एक अल्लाह से, तुम्हारी दुकान से भी नहीं होता है, रिज़क मुझे अल्लाह देते हैं। ये हमारी गठिया यकीन है, मैं इतने बच्चों को पालता हूँ, मैं अपने इतने घराने को पालता हूँ। और बुखारी में हदीस है, वहल तुन सरूना व तुरज़कूना इल्ला बिज़ुआफ़ाइकुम, ये घर में जो छोटे हैं इसकी वजह से अल्लाह तुम्हें रिज़क दे। घर में कमज़ोर है, औरत है बेचारे, वो इसकी वजह से ये सेहतमंदों को हदीस है मिल रहा है। हम कहते हैं हम फैलाते हैं, तुम्हें किसने पैदा किया है? रिजक देने वाला अल्लाह है। और रिजक तो तकसीम है, ये तो माँ के पेट में, अगर ईमान नहीं होगा कि जिस आदमी के दिल में ये ना हो कि माँ के पेट में चार महीने का बच्चा होता है, वहाँ फरिश्ता आकर उसमें रूह डालते हैं, उसके साथ उसकी ज़िंदगी लिखते हैं, उसकी रिजक लिख देते हैं। घबराना नहीं चाहिए कि महंगाई हुई, जो अल्लाह ने लिखा है वो मिल ही जाएगा। अल्लाह ने लिखा है मुफ्त हो जाए तो नहीं कह सकते। एक बादशाह था, उसको अपने मखलूक पर एतमाद पर अल्लाह पाक बड़ा नाराज होते हैं कि ये मेरे आदमी दिल में आए कि मेरे साथ ये नक्शा है, अल्लाह को छोड़कर मखलूक पर एतमाद, फिर अल्लाह की मदद हट जाती है। शख्सी हुकूमती खजाने में दाखिल हुआ, ओ बड़े हीरे जवाहरात सोना चांदी, तो दिल में आया कि ये तो मेरे पुश्तों के लिए काफ़ी है। पहले तो ऐसे जमहूरी हुकूमत ही नहीं थी, बाप से बेटा बेटे से इस तरह बादशाह, ये तो मेरे कई पुश्तों के लिए काफ़ी है। ये नहीं कहा कि अल्लाह है, ये सोने चांदी मुझे मेरे ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। अल्लाह ने कहा तुम्हारे पुश्ते तू भूख से मरवा देता हूँ। अभी लिखा है बड़े बड़े उलमा ने, मौलाना सैयद अहमद खान साहब के बयान में भी कहा है, उसके खजाने की दूसरी चाबी उसके बेटे के साथ थी। उसने ख्याल किया कि ये मैंने किसी वक्त खजाना खोला था, ये तो मुझसे रह गया, पीछे से ताला लगाया, पता नहीं कि बाप अंदर खजाने में, बादशाह खजाने में। बादशाह जब बाहर निकलता है दरवाज़ा बंद है, ऐसे बड़ा दरवाज़ा कि कोई आवाज़ भी बाहर नहीं आता है। बादशाह का पता नहीं चलता है, सुबह हो गया, दरबार लग गया, लोग बादशाह के नहीं है कहाँ है, टेलीफोन इतलागा करते हैं, एक दिन दो दिन खजाने की तरफ किसी का समझ भी नहीं जाता है। बादशाह जब भूख प्यास ने खूब परेशान किया तो कागज़ पेन साथ थे उस पर लिख दिया है, लोगों मैं धोखा खा गया कि मेरे साथ खजाने चांदी हो, ये मुझे भूख से बचाएंगे, अब सोने चांदी के ढेर पर भूख से मर रहा हूँ, मैं तो गलत हो गया, तुम इस पर एतमाद ना करो। छः दिन के बाद लोगों ने कहा कि हुकूमत तो चला नहीं, बादशाह के बेटे को नायब बनाया, खलीफा बनाया, खजाने से माल निकाले की ज़रूरत पड़ी, जब खजाना खोला बादशाह मरा पड़ा है और इसके सीने पर यह कागज़ पड़े। और अल्लाह मुझे बचाए शोहरत से, 89 में मैं इंग्लैंड गया था साल, ग्लासगो से लंदन, ग्लासगो स्कॉटलैंड में एक मरकज़ है मस्जिद नूर, ऐशा के बाद किस वक़्त मदीना मनौरा की जमात आई थी, मदीना के अरब थे, एक की उम्र 40 साल दूसरी की 35 साल, खूब बरिश, हम साल की जमात थी, वो चिल्ली के लिए आए, उसने मुझे सुनाया कि हमारे मदीने मनौरा में आज से 50 साल, जिस वक्त बात करता था 50 साल, अभी तो 30 ओवर जमा करो तो 80 साल पहले, एक आदमी मदीने से दूर कहाँ एक ज़मीन आबाद किया था, बीवी भी साथ थी, बच्चे के उम्मीद पैदा हो गई बच्चा, तो ख्याल आया कि इधर कोई है ही नहीं है, हम मदीना ऊँटों का सफ़र था, ऊँटनी पर बीवी को बिठाया कि ये डिलीवरी किसका, वो एक तरफ हो जाए फिर आऊँगा। डेढ़ दिन सफ़र किया तो बीवी ने रास्ते में कहा मुझे उतारो, तकलीफ़ शुरू हो गया। जब उसको उतारा उससे कहा मुझसे एक तरफ हो जाओ, जब एक तरफ हो गया तो हाँ ये सही दशक है सड़ना, एक तरफ हो जाओ, जब एक तरफ हो गया तो वो कहा कि आ जाओ बच्चे को संभालो, अल्लाह ने बच्चा दे दिया नरीना, लेकिन तकलीफ अभी बाकी है, शायद कुछ और भी। थोड़ी देर के बाद दूसरा बच्चा भी है जोड़वे तवामैन,
दो बच्चे पैदा हो गए। वो दर्द इतना था कि माँ की जान निकल गई। अभी जब पर आदमी पर जब हम आता है, मेरे प्यारे भाई, ये बात अगर कोई आम आदमी जिक्र करता मैं कभी, लेकिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इलाके का आदमी, मदीना मुनव्वरा का रहने वाला और आया भी जमात में, उसने मुझे इन कानों ने अगर नहीं सुना है, अल्लाह मेरे कानों को बहरा कर दे। हाँ, ऐशा के वक्त मुझे बयान किया मस्जिद नूर मरकज में, तो बस परेशान हो गया कि अभी डेढ़ दिन का सफ़र है, गर्मी का मौसम है, औरत भी लाश फूल जाएगी, ये बच्चे तो मर जाएंगे। बस आदमी पर गम आता है, सही फैसला नहीं कर सकता है। नज़दीक पहाड़ था, उसमें गार था, बीवी के लाश को लेकर के वहाँ रख दिया कब्र जैसे, और एक बच्चे को यहाँ सुलाया एक दूसरे के, भाई ये जिंदा वैसे भी माँ के हाँ हाथों पर मर जाए अच्छा, पीछे से दरवाज़ा पत्थरों से बंद कर दिया जैसे कब्र। डेढ़ साल के बाद ये आदमी इस रास्ते पर जा रहा है, तो वहाँ नीचे रेतली ज़मीन, उसमें बच्चों के निशानात। जब पत्थर हटाए तो दोनों बच्चे माँ के सीने पर खेल रहे हैं। बच्चों को उठाया और माँ से हंसी निकल गई कि उसमें कुछ थी नहीं। ओके हंसी इसलिए कि तू तो कहता था इसको कौन पालेगा, जब अल्लाह पैदा करता है तो मरी हुई माँ से भी वो परवरिश कर सकता है। यकीन करो कि वो दोनों अभी तक जिंदा है, जिस वक्त ये बात करता 50-50 साल उम्र है। हाँ, रिजक देने वाले कौन है? अल्लाह रिजक देने में दुकान का मुख्ताज नहीं है, मुलाजमत का मुख्ताज नहीं है, तो इम्तिहान है। ये मौलाना उमर पालनपुरी के कब्र को अल्लाह नूर से भर दे। वो अजीब बात करते थे कि जन्नत में अल्लाह पाक बगैर कारोबार के कहलाएगा, जन्नत में कोई कारोबार, कोई दुकान जुमीदारा मुलाजमत नहीं, और इतने खिलाएगा कि एक एक दस्तरखान पर एक आदमी 40 मन भी खा सकेगा और खाएगा, पेशाब पहाना नहीं होगा, मजे के लिए खाता रहेगा। यहाँ दो रोटी से ज्यादा पैर तकलीफ, वहां खाते रहो और मजा आएगा, नया नया मजा। कुल्लमा रुज़िकु मिन समरतिन रिज़्क़न क़ालू हाज़ा अल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल वउतू बिही मुतशाबिहा, रंग एक तरह लेकिन मजा इसका और होगा। और दुनिया में जितने इंसान के अलावा चीज़ें हैं उनको बगैर कारोबार के अल्लाह देते हैं। वलो अन्नकुम ततवक्कलून अलल्लाह हक तवक्कुलिही लरज़क़कुम कमा यरज़क़ुत तैरा तख़्दू हिमास व तरूहु बेतवाना, अगर तुम अल्लाह पर भरोसा करोगे अल्लाह तुम्हें ऐसा रिज़क देगा जैसे ये हाँ परिंदे जाते हैं खाली पेट, शाम को आते हैं पेट भरे हुए, कोई दुकान नहीं, जितनी भी चीज़ें उनको बगैर। तफसीर मजहरी में इस आयत में लिखा हुआ कायम मिन दाबतिन ला तहमिलु रिज़्क़हा अल्लाहु यरज़ुक़हा, बहुत से जानवर रिज़्क़ जमा नहीं करते हैं। तीन चीज़ें हैं जो कल का फिक्र करते हैं, जानवर को चारा डालो खाएगा फिर वो जमा नहीं करता है, कुत्ते को रूटी डालो ज़्यादा हो तो छोड़ेगा, सिर्फ एक चींटी है, क्या है, जो आइंदा के लिए जमा करता है, एक चूहा है, एक आइंदा के लिए, और एक इंसान है चूहों के साथ अपने आप को मुशाहिद, चूहों के साथ। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई, भूख से नहीं मरा, एकामत हो गया, जमात को छोड़ करके घर में चला गया, सुहाबा खड़े है, जोहर या असर है, फिर नमाज पढ़ाई, सलाम के बाद सुहाबा से कहा तुम हैरान हो गए कि ये क्या जरूरी बात थी कि एकामत छोड़ करके घर में चला गया, मेरे घर में थोड़ा सा चांदी का टुकड़ा था, मैंने कहा ऐसा ना हो कि मौत आ जाए और ये मेरे मिलक में रह जाए, दुनियादारों में ना उठाए, वो मैंने सदका किया तब नमाज, दूसरे वक्त के लिए अल्लाह पर भरोसा। अल्लाह हम सब को माफ कर दे। तो मौलाना उमर पालनपुरी फरमाते हैं जितने मखलूक है इंसान के बाहर है उनको अल्लाह पाक बगैर कहलाते हैं और जन्नत में बगैर, लेकिन दुनिया में अल्लाह ने खुद कारोबार का इजाजत दिया है, वा हल्लल्लाहु अल-बैअ व हर्रम अर-रिबा, ये इम्तिहान के तौर पर है, ये कारोबार में क्यों अल्लाह ने लगाया है, इंसान इम्तिहान में है कि एक तरफ दुकान का तकाजा है, एक तरफ नमाज आ गया, तो अगर अजान के साथ कारोबार छोड़ दिया तो पास हो गया, अगर आगा
खराब होता है कि अगर नमाज तो गा तो ये फेल हो गया, अल्लाह के रास्ते की आवाज लग गई, और ये कहते कि भाई निकलूंगा तो सीजन है, हाँ कटाई का वक़्त है। सहाबा ने तबू के मौका पर जब मरारा इब्ने रबी रजनों का बाग, तो क्या हाल हो गया। ये इम्तिहान है, अल्लाह ने इम्तिहान के लिए कारोबार में, वरना अल्लाह पाक कारोबार के मुख्ताज हो नहीं है। इधर कारोबार है, इधर अल्लाह का हुक्म है, बिल्कुल कारोबार करो, लेकिन जब छोड़ने को कहा जाए तो छोड़ दो, पास हो गया। अगर छोड़ने के वक़्त नहीं छोड़ा तो फेल हो गया, दीन का तकाजा आ गया तो सब कुछ छोड़ना है। आज पीर साहब वो जमात के साथ मुजाकरा कर रहे थे हम, के सहाबा कराम दुनिया में जब लगे होते तो ऐसा होता तू समझता कि ये बस उनका मकसद ही दुनिया है, लेकिन जब दीन का तकाजा आता जहां जमात पहुंच तो ऐसा दुनिया के कामों को छोड़ते जैसे इनके साथ कोई ताल्लुक भी नहीं, दुनिया के कामों को इस तरह छोड़ते जैसे उनके साथ ताल्लुक ही नहीं। तो मेरे प्यारे भाइयों, थोड़ी सी जिंदगी है, अल्लाह पर एतमाद करो। हम दीन का काम करेंगे, व तर्ज़ुकु मन तशाओ बग़ैर हिसाब, व तर्ज़ुकु मन तशाओ, इसकी तीन तफसीरें हैं। एक तो यह है कि अल्लाह पाक बेशुमार देते हैं जिसको चाहता है, दूसरा तफसीर यह है कि अल्लाह पाक देते हैं फिर आखिरत में हिसाब नहीं लेते, लेकिन तीसरी तफसीर मुझे बड़ी पसंद है, बहुत पसंद है, व तर्ज़ुकु मन तशाओ, पश्तो के डेरा फगा तर्जुमा दा, वो चाहता दे ख्वाहशी बगैर तस्तड़िए वेर का, जिसको चाहता है बगैर थकावट के देते, मारे मारे इसके पीछे फेरता नहीं है, दिन का काम करोगे बगैर मेहनत के अल्लाह पाक थोड़े वक्त में बरकत डाले, देने वाले अल्लाह है। परेशान नहीं होना चाहिए कि क्या कहेंगे, परेशान यह है कि अल्लाह को कैसे ज्यादा राजी करूं, अल्लाह के साथ मेरा ज्यादा ताल्लुक कैसे हो जाए, सारे खजाने तो उसके हाथ में। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला नो, कौन हजरत हसन रजनो का मेरे माविया रजनो की तरफ से हर साल 1,00,000 दिरहम हदिया के तौर पर आया करता था। एक साल आने में देर हो गई तो उसने कागज पेन मंगवाया कि उसको याद दहानी के तौर पर लिख दूँ, क्या उजर हो गया, पहले तो 1,00,000 दिरहम थे, पाकिस्तानी रुपये नहीं थे, उसे पूरा साल का गुजारा चलता था। फिर ख्याल आया, या अल्लाह तू हमें ऐसा बना दे क्या मेरे माविया मखलूक है, उसी क्या मांगो रजी अल्लाह ताला, उसे नहीं मांगता, ऊपर वाला मौजूद है। या अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह वल्लाहु वल गनीउल हमीद। रात को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत हो गई, नाना है किसको, हजरत हसन रजनो, हसन तुमने कागज पेन इसलिए मंगवाया कि मेरे माविया से मंगवाते, उससे न मांगा करो, ये दुआ पढ़ो, अल्लाहुम्मा क़ज़िफ़ फ़ी क़ल्बी रज़ाका, या अल्लाह मेरे दिल को अपनी उम्मीद से भर दे, वक्ता रज़ाई अम्मन सिवा का, सारे मखलूक का उम्मीद मेरे दिल से निकाले, हत्ता ला अर्जु अहदन ग़ैरक का, ताकि आपके अलावा किसी से मेरा उम्मीद नहीं, कुछ और भी अल्फाज, ये दुआ पढ़ते रहो। एक हफ्ता पढ़ता रहा, अमीर माविया रज़ियल्लाहु अन्हु के तरफ से एक ही वक्त में 15,00,000 दिरहम हदिये के तौर पर आए, कितने पहले साल में 1,00,000। फिर नबी अलैहिस्सलाम, ये जुमला मुझे बहुत प्यारा लगता है, दोबारा जब नबी अलैहिस्सलाम की जियारत फाम हुई, ए हसन तवज्जो से सुनो, ए हसन जो मखलूक से उम्मीद कट कर खालिक पर बनाता है अल्लाह उसके साथ ऐसा ही मामला करता है, ये सिर्फ तेरे साथ नहीं है, जो मखलूक से उम्मीद कट कर खालिक पर बनाता है अल्लाह उसके साथ ऐसा ही मामला करता है। मेरे प्यारे भाइयों, सब खजानों की चाबी अल्लाह के लहू, मकालीद समावात वल अर्द यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशाउ, सारे खजान लहू जार मजरूर, ये अरबी ग्रामर में इसमें किसी का जरा भी शिरकत नहीं है कि अल्लाह के पास भी है, लोगों के पास भी कुछ है, नहीं लोगों के पास कुछ नहीं है, ये अल्लाह ने दिया हुआ है और उस पर भी अल्लाह का अमर चलता है, और अल्लाह से लेने का जरिया मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रंग में अपने रंग को। अभी असर को मुजाकरा हो रहा था कि जिस आदमी की जिंदगी सुन्नतों के मुताबिक, ये तवज्जो से सुनो, काश हमारे दीनदार, अभी तफसील में जाना तबलीग की तरतीब नहीं है, एक ही चीज को
बयान करना, लेकिन मुझे बड़ा दर्द होता है कि दीनदार घरानों में सुन्नत जिंदगी नहीं है। इनके बच्चों के लिबास में, उनके शादी गमी में बस लोगों को देखते हैं, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई देखने वाला नहीं। हाँ, असर के मुज़ाकिर में जिस आदमी की पूरी जिंदगी सुन्नत के मुताबिक हो, आसमान वालों को ऐसा चमकता है जैसे हमें रात को सितारे चमकते, आसान जिंदगी है और हमारी उसमें खैर है, इतने खैर है कि सारे परेशानियों का हद। आज से तो कम से कम मेरे प्यारे भाइयों, बयान मकसूद नहीं है, यहाँ मंडी लगी है, इस मंडी से कुछ लिया करो, सौदे करो, बड़े बड़े सौदे करो। एक तो आज तो ये तो कम से कम करो, एक हदीस में है, ये सारे अजम करो जितने बेटे हैं कि इस हदीस पर आज से अमल करेंगे। सही हदीस है रियाज़ुस सालिहीन में, जो आदमी घर में दाखिल होता है सलाम डालता है और कानी के लिए बैठता है बिस्मिल्लाह पढ़ता है, शैतान दूसरे शैतानों से कहता है इस घर में ना हमें कानी की इजाज़त है ना रात को ठहरने की। तो जब घर में शैतान नहीं होंगे उस घर में लड़ाई झगड़े होंगे, और जब आदमी जानवरों की तरह घर में दाखिल होता है सलाम नहीं डालता और कानी। और दरमियान में एक बात थी, अगर आपको बुरा ना लगे, बाज़ लोग जब मिलते हैं तो सलाम, जब रुखसत होते हैं तो खुदा हाफिज़। एक किताब मैंने कहा ये आदमी अच्छा नहीं करता है, खुदा हाफिज़। मुलाकात के वक़्त भी सलाम है और रुखसत के वक़्त भी। वो उन्होंने तो बड़ी सख्त कहते कि जो खुदा हाफिज कहते हैं ये दीन को बदलवा दे। तबलीगी मरकज के सही माना हो लेकिन नबी ने नहीं किया वो सही नहीं हुआ। रुखसत के वक्त भी सलाम है, जब आदमी लोगों से अलहदा होता है तो सलाम। तो जब आदमी घर में सलाम नहीं डालता है, खाने के लिए बैठता है बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता है, सही हदीस है, शैतान और शैतानों को बुलाता है कि इस घर में हमें खाने की भी मिल गई और रात को ठहरने की भी। तो घर शैतानों से भरा होता है तो इस घर में भी बरकती होंगी, लड़ाई झगड़े होंगे। आज घरों में भी बरकत है, सलाम से मोहब्बत आ जाती है। तजरिबा करो, ला तदखुलुल जन्नत हत्ता तुमिनु वला तुमिनु हत्ता तहब्बु अवला दुल्लुकुम अला शयइन इज़ा फअलतुम तहब्बबतुम अफशु सलाम बैनकुम। जो आदमी रोजाना 20 आदमियों को सलाम करेगा शमाइल कुबरा में लेके, अगर मौत आई सीधा जन्नत में जाए। किस किस की नीयत के मैं घर में बगैर सलाम के दाखिल नहीं हूँ, और अपने बच्चों को भी बताओ और हर मुसलमान पर सलाम डालो जो भी रास्ते में आता है। ये इस्लाम की निशानी है। बखिर रागले तड़े माशे दा सलाम ना दा। सलाम, अस्सलाम वालेकुम, जन्नतियों का सलाम। अल्लाह हमें नबी के हर सुन्नत पर अमल करनी, और बच्चों को ये भी याद कराओ घर से निकलो आसान दुआ है, यकीन करो बिल्कुल दिल में मुतमैन हो जाओ जब तक घर नहीं अल्लाह के हिफाजत में चल रहा हूँ। बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कहा जाता है हुदीता व उकीता व कुफीता व तनहा अनहु शैतान। तुम्हें हिदायत दी गई, तुम्हारी हिफाजत की गई, तुम्हारी किफायत की गई, शैतान इसके रास्ते से हट जाता है। मुश्किल है या आसान है? अपने बच्चों को भी अल्लाह के हिफाजत में रहोगे। सुन्नत तरीकों में दुनिया के फायदे हैं, हर चीज में सुन्नत। ये हमें ये मुसलमान की सिफत है, मिसवाक लकड़ी है, लेकिन जो उसमें मिसवाक इस्तेमाल करेगा, हदीस में है उसको मरते वक्त क्या नसीब होगा? कलमा। मामूली बात है। एक तानवी साहब ने लिखा है ये मस्तूर औरतों के लिए भी सुन्नत है। औरतों को किसी ने समझाया नहीं है, एक नमाज की कीमत 70 गुना बढ़ जाती है, कोई परवाह भी नहीं करता है। किसी ने रखा हुआ होता है सिगरेट का जबा डब्बा, नस्वार का डब्बा फखर से, और मिसवाक जेब में नहीं रखता। मैं तो स्पेयर एक छोटा भी रखता हूँ, अगर दूसरा गिर जाए तो ज़रूरत के वक़्त ये भी काम आएगा, ताकि कोई वजू बगैर मिसवाक के न रह जाए। एहतमाम अमल से इंसान आगे बहुत चल जाए। मेरे प्यारे कोशिश करो, उलमा से पूछो सुन्नत तरीके, लिबास में, बालों में, हर चीज़ में। अल्लाह को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नकल बहुत पसंद है, सबसे ज़्यादा
अल्लाह हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत से दिली मोहब्बत पैदा करे और गैरों के तरीकों से नफरत पैदा करे। हाँ, और कलमे के बाद सबसे बड़ी चीज नमाज है। देखो, अगर एक आदमी ये मेरी बात तवज्जो सुनो, ये एक आदमी चाहता है कि मैं दीन में तरक्की करूँ, मेरे अंदर दीन कामिल आ जाए, एक तो दावत है और दूसरी चीज नमाज पर मेहनत करो। नमाज इंसान की वो इसलाह करती है जो 1000 पीर और मुर्शिद नहीं कर सकते। बनी हुई है नमाज, आज हमारी नमाज बनी हुई नहीं है। परसों एक हदीस देखा कंजुल माल में कि इस उम्मत से सबसे पहले अमानत निकल जाएगी। अमानत, अमानतदार आदमी तुम्हें नहीं मिलेगा, उसके जाहिरी शक्ल को देखोगे, तुम उस पर एतमाद करोगे, वो तुम्हें धोखा देगा, उम्मत से निकलेगी। और आखिर में जो चीज रहेगी वो नमाज हो, लेकिन वो नमाज ऐसी होगी कि वो किसी काम का नहीं होगी, बस ठोकरे मारना है। थोड़ा सा नमाज को सही मिश्कात में हदीस है, अनानस इब्ने मालिक रज़नो क़ाला मारा ए तो हदन अशबा बिसलात रसूल मिन हाज़ल फ़तायन उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ फ़हज़रना रुकूहा अशरा तस्बीहातन व सुजूदा अशरा तस्बीहातन। इस जवान से उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ से अनस ज़्यादा नबी अलैहिस्सलाम के नमाज के साथ मुशाबे नमाज मैंने किसी के, हमने अंदाज़ा लगाया रुकू में 10 मुर्तबा तस्बीहात हम पढ़ सकते, इतना पढ़ा। असल तो था कदत में, लेकिन अंदाज़ा ये था। और सुजदे में अभी तो रुकू सजद कौम जलसे का पता नहीं चलता है। मेरे प्यारे भाई, आज तो मेरे अगर सारे शबे जुमे से ये एक चीज भी लाए खुदा की कसम आप नफे में, कि रुकू से जब सर उठाओ, रुकू से उठाओ फौरन न जाओ, एक एक तस्बीह आम के मकदार खड़ा होना वाजिब है, दूसरे मजहबों में फर्ज है। हुज़ैफ़ा बुखारी में है, दमिश्क में एक आदमी को देखा कि रुकू से फौरन जाता है, सुजदा के दरमियान जलसा में एक तस्बीह के मकदार ठहरते हुए फरमाते मास्लाम, तुमने नमाज पढ़ी नहीं है, अगर तुम्हारी मौत है गई इस्लाम की मौत भी नहीं है। थोड़ा नमाज को वक्त दे दो, पहले से आ जाओ। कासिम ननूतवी राय मौले जिसने देवबंद का मदरसा लिखा है कि वो हर नमाज से पहले एक घंटा नमाज की तैयारी में लग जाते, एक घंटा। नमाज मामूली चीज नहीं है। मौलाना यूसुफ राय मौला की बात तो हम भी आपको कहते हैं करने के लिए नफस तैयार। वो कहते हैं रोजाना एक कोर्स है, जैसे MBBS इंजीनियरिंग कितने साल में करते हैं, 4-5 साल लगते हैं BA के बाद। ये एक खुदा की कसम, कसम कहता हूँ, ये वैसे नहीं कहता हूँ, हकीकत बोलता हूँ कि MBBS पर तुम्हारे वो काम नहीं होंगे अगर 3-4 साल नमाज पर लगाए। लेकिन फरमाते हैं रोज़ाना 3-4 घंटे नमाज को, रोज़ाना 3-4 घंटे लगाओ और 3-4 साल इस नमाज से तुम्हारा हर मसला हल हो। थोड़ा सा नमाज में कम अज़ कम उलमा से मानी सीखे, इतना मज़ा आता है जैसे अल्लाह के साथ बातें कर रहा है। मैं खुद जब नमाज औज़ु बिल्लाह पढ़ता हूँ, ये आपसे औज़ु बिल्लाह पढ़ते हैं तो दिल में कहे अल्लाह मैं नमाज पढ़ता हूँ, अभी शैतान मुझे नमाज के लिए छोड़ दे, तू मेरी हिफाजत कर। वला इलाहा गैरुक के बाद किया पढ़ते पढ़ते हुए ये क्योंकि ला यक़बलुल्लाहु मिन क़ल्बि लाहिन ग़ाफ़िल, दिल की अल्लाह दुआ नहीं सुन। औज़ु बिल्लाह पढ़ते हो, ज़हन हाजिर करो, या अल्लाह अभी मैं नमाज पढ़ता हूँ, शैतान मेरे पीछे लगा है, तू इससे मेरी खिफा, बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए, या अल्लाह ये तेरी मदद से आसान होगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सोरे तारीफ है तुम्हारे लिए, अर रहमान अर रहीम मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह कैसे ईया का नाबुदो, पहले भी मैंने किया बहुत प्यारा माना किया मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब ने, ईया का नाबुदो का क्या माना है, या अल्लाह जैसे तुझसे मोहब्बत करते हैं ऐसा किसी से नहीं करेंगे, या अल्लाह जैसे तुझसे डरते हैं ऐसा किसी से नहीं डरेंगे, या अल्लाह जैसे तेरा मानते हैं ऐसा किसी से नहीं मान, ये तो मैंने दावा किया। हाँ वही अका नस्ताइन, या अल्लाह इस बात में तू मेरी मदद फरमा के मैं ऐसा हो जाऊँ। देखो फिर तुम्हारे नमाज में क्या तब्दीली, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह तू मुझे सही रास्ते पर चला दे, मैं खुद नहीं चल सकता हूँ, एक कदम नबी भी नहीं चल सकता है, यकीन करो अल्लाह के मदद के बगैर। वलौला अन सब्बतनाका लक़द कुन्ता तरकनु इलैहिम शैअन क़लीला, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर हमने अपने हाथ पीछे किए तो तू भी राह रास्त से
टीढ़ा हो जाएगा। नबी तो मैं कहाँ, इसलिए अल्लाह की मदद, या अल्लाह दीन पर तू मुझे चलाए। सिरात अल्लज़ीन अनअमता अलैहिम, जिन पर तुमने इनाम किया, मिनन नबीयीन व सिद्दीकीन व शुहदा, इन लोगों, या अल्लाह खैरुल मखदूबे अलैहिम, मखदूब अलैहिम यहूद है, ओ वलद वली, या अल्लाह यहूद नस्वारा के तरीके से तू मेरी है, आमीन, या अल्लाह मेरी दुआ को कबूल करो। लेकिन दौड़ दौड़ते नियत करिए कहाँ हो, नमाज में खुशू पैदा हो, वो तो नमाज से पहले आया करो, दुआ करो, या अल्लाह तू मुझे सही नमाज पढ़वा दे। ये सुन्नत इसलिए है कि पहले सुन्नत, ताकि तुम्हारी तवज्जो कुछ सही हो जाए। जो आदमी चाहता है कि मेरी जिंदगी बदल जाए, वो नमाज पर मेहनत करे, आसान है। सारे खामिया सवालात का माना किया है, सवालात अरबी में गीले लकड़ी को आग में गर्म करके, पहले जमाने में चारपाई का वो होता है, टीढ़ा होता था, तो उसको गर्म करके दसे उड़ाम्बे वेरक सिखावा लिए सीधा करने के लिए। नमाज से भी इंसान में जितना टीढ़ापन है वो सही हो जाता है, लेकिन नमाज नमाज हो, नमाज तो चूड़ू उज भी इंसान की ज़िंदगी बदलता है। मैं पहले भी कहा, अभी तकरीबन एक महीना पहले मैं अफगानिस्तान गया था, वहाँ गजनी इज्तिमा में एक डॉक्टर था, मामूली डॉक्टर नहीं था, बहुत काबिल डॉक्टर था, बहुत डिग्रियाँ थी। मुझे गाड़ी में बैठा, उसने कहा तू अरगुन इज्तिमा में आया था, एक बात की मैंने उसके दोनों फ़ायदे महसूस किए, कि जो आदमी वज़ू में पानी कम इस्तेमाल करता है उसके ज़िंदगी इसराफ से बच जाएगी, और उसके नमाज नूरानी हो जाएगा। ये आप खुद तजर्बा करें, ये यहाँ मुझे क्वार्ट में भी, कि जब से हमने वज़ू में पानी कम इस्तेमाल किया, हमने अपने नमाज में ज़बरदस्त नूरानियत। मेरे उस्ताद थे बहुत बड़े आलिम, वो कहते हैं जो आदमी वज़ू में इसराफ करता है उसकी पूरी ज़िंदगी इसराफ वाली हो, टूटी खुली हुए। हम ये हर शब जुमे में जब मेरा बयान, लेकिन उधर वज़ू पर देखता हूँ, पाँच आदमी भी एहतियात नहीं करता है, वो टूटी खोलता है, पानी लेता है और वहाँ वैसे बहता है। तुम्हारा हाथ मींदी तो नहीं लगाए, बंद करो, फेर ले फिर आदम। नबी अलैहिस्सलाम वज़ू में कितना पानी इस्तेमाल, हम नबी से ज़्यादा आगे जाते हैं, एक मुद पानी इस्तेमाल करते थे, एक मुद का एक किलो से भी कम पानी है, वो 875 ग्राम तकरीबन। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब ने सा का मकदार 3.5 किलो, इस एतबार से छोटा हिस्सा 875 ग्राम आता है। यहाँ मिरुज़ई में मौलिया फाक है, उसने कहा कि यहाँ मैंने आपका बयान सुना, मैंने घर में वो बनाया एक लोटा, उसमें निशान लगाया 875। मैंने नमाज में ज़बरदस्त नूरानियत महसूस की, ये किस किस की नियत है, पानी ज़्यादा भी कि हम इसमें एहतियात करेंगे। ये छोटी छोटी चीज़ों को मामूली न समझो, तुम नमाज में ज़बरदस्त नूर देखोगे और तुम्हारी ज़िंदगी इसराफ से बच जाएगी। इसराफ वाले नमाज और वज़ू का पूरी ज़िंदगी पर असर पड़ता है, नमाज के साथ कोशिश करो। मुझे एक अभी से रोज़े था, पिछले जुमे से मैं मुस्लिमाबाद में गया था, मुझे इतना मज़ा आया, मैं इतना प्यार मुस्लिमाबाद, हालांकि ज़्यादा दीनदार बस्ती नहीं है, वहाँ अंगूर मस्जिद में तश्कील तो दूसरे मस्जिद में थी, लेकिन सुबह के नमाज वहाँ चला गया, वहाँ तरगीब उनका हफ्ता भी आ रहा है। सुबह के नमाज में 4 सफ़ी थी, कितनी थी, जितना मजमा मगरिब के नमाज में, वहाँ सारे जवान सुबह के नमाज में हाजिर। मुझे बड़ी खुशी हो गई, आम तौर पर मगरिब में 4 सफ़े होते हैं, सुबह में 2 सफ़े होते हैं, हालांकि ये भी कम से कम मेरे प्यारे, ये शब जुमा के आने का मकसद तो ये है कि कम से कम हम यहाँ से कुछ ले करके आए। फजर के नमाज मुस्लिम शरीफ में हदीस है, मनसवल्ला सलात सुबह फहुआ फी ज़िम्मतिल्लाह, सारा दिन अल्लाह के हिफाजत पे, फिर कोई परेशानी नहीं, गारंटी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारंटी ली है। जो फजर का नमाज किस किस की नियत है कि मैं किसी कीमत में भी, हाँ बल्कि ये भी मिशकात में हदीस है, या अल्लाह जितना मुझे याद है बुखारी मुस्लिम की हदीस है, मिशकात ने लिया उसे। उखबरन नबी सुन रजुलिन बाता हत्ता सबाह फकाल कद बाल शैतान फी उजुन ही उजुन है। नबी अलैहिस्सलाम को एक आदमी के बारे में कहा गया कि वो सारी रात सोता रहा, हत्ता के सुबह का अजान हो गया। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा शैतान ने इसके कानों में, एक रिवायत में उजुनी ही, दूसरे में रावी से बात भूल गई कि उजुनी ही कहा नबी ने या उजुनै, दोनों कानों में या एक कान में शैतान ने पेशाब किया है सुबह तक। और ये भी यकीन करो मेरे प्यारे भाइयों, ये बात हक है, 4 महीने लगाई हुई है, उलमा हो
और दीन का काम करने का नियत और तहज्जुद नहीं पड़ता है, यकीन करो ये करना भी चाहे नहीं कर सकता है। तहज्जुद के बगैर ये गाड़ी नहीं चलती। अल्लाह के मदद के बगैर जहां से ऐलान होता है, हल में मुस्तगफिर फाग़फिर लहू, हल में मुब्तलिन फाआफियहू, और हम सो रहे हैं। हमें शिकायत आया है बाद के चार महीने वाले साथी भी फजर के नमाज में मौजूद नहीं होते, इनके चार महीने का क्या फायदा? कुछ बदलना है तो ये तो कम से कम के हमसे सारी नमाजें जमात के साथ, खासकर फजर की नमाज आमतौर पर लोग जमात से नहीं पढ़ते, सारे दिन अल्लाह के हिफाजत में रहो नमाज के साथ। उलमा से पूछो, मसाइल पूछो, अपने बच्चों को आलिम बनाओ, भूख से नहीं मरोगे। अल्लाह का जिक्र करो, तन्हाई में जिक्र नहीं करोगे फिर भी तुम्हारा तबलीग काम नहीं चलेगा। मौलाना इलियास रहमतुल्लाह ने फरमाया, मियाँ जब तक जिक्र के लिए वक्त मुकर नहीं तुम्हारा तबलीग काम जड़ नहीं पकड़ेगा। हाँ, कुछ वक्त तन्हाई में अल्लाह को देना है। हाँ, वस्कुर इस्म रब्बिका व तबत्तल इलैहि तब्तीला। हाँ, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से बड़ा शेखुल हदीस कौन है? 5374 हदीस याद थी, लिखे रोजाना 12,000 मुर्तबा इस्तिग़फ़ार पढ़ते थे। कितना लिखे आप खुद फ़ज़ाइल आमाल में देख, और सोते वक्त 1,000 मुर्तबा सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह दागे पर। वो बुक से नहीं मरे थे, हम दीन का काम करेंगे अल्लाह आसानी से देंगे। हम लोगों को कहते 313 मुर्तबा करो, कुछ कुछ करते, वक़्त नहीं है। मौलाना अहमद साहब बावलपुर वाले फरमाते हैं, तीन वक्त का खाना कोई फ़र्ज है, एक वक्त का छोड़ दो। भाई ये थोड़ा सा जिंदगी असादगी की तरफ लाने की कोशिश करो, वो गैरों को न देखो कि मेरा भी इस तरह हो जाए। मौलाना यूसुफ राय मौला की कब्र को अल्लाह नूर से भर दे, ये जुमला मुझे इतना प्यारा लगता है, इतना प्यारा, कि एक वक्त में 5 किस्म का सालन जमा करना भी दीनी नहीं है, भी दीनी इन्हीं गुनाह नहीं, लेकिन हुजूर का तरीका भी नहीं है। अल्लाह को पसंद कौन सा तरीका है? दुनिया दुनिया ख्वाहिशात पूरा करने की जगह नहीं है, जरूरियात की है। हाँ, इसराफ की तरफ न जाओ। साफ मैंने रिवायत देखी मारिफुल कुरान में भी और कंजुल माल में भी, आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला नबी अलैहिस्सलाम को सबसे ज्यादा मोहब्बत। वो कहते मैंने दिन में 2 मुर्तबा खाना खाया। कितना? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए आयशा तुम्हारा दुनिया में आने का मकसद बस खाना पीना है, दिन में 2 मुर्तबा खाना इसराफ में दाखिल। ये नबी की बात है, मेरी बात नहीं है, गारंटी से बता रहा हूँ, जिम्मेदारी से। इस्तिग़फ़ार करना चाहिए कि इतने तकल्लुफात दुनिया को जन्नत बना रहे हैं। दुनिया तो थोड़ी सी जिंदगी है। हाँ, यहां जरूरतें पूरा करो, मजे तो जन्नत में करेंगे, मजों की जगह जन्नत है, ये दुनिया है ही नहीं है। मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन साहब फरमाते हैं, सारी दुनिया एक इंसान को दे दिया जाए, ये इंसान को ख्वाहिशात पूरा नहीं कर सकता, लेकिन जन्नत में हर जन्नती की ख्वाहिश अल्लाह आला दर्जे पर, और 60 साल की नहीं है, करोड़ों अरबों साल। यहां तो आखिरत के लिए दौड़ लगाओ, लगाओ आखिरत के लिए, सादा जिंदगी तरफ के तरफ आना, उलमा से पूछना, जिक्र के लिए खाम खा वक्त मुकरना, ये तस्बीहात कम से कम है। और ये भी नहीं कर सकते, एक हदीस मैंने बहुत प्यारी देगी कि जो आदमी इस्तिग़फ़ार तो जरूर 313 मुर्तबा करो, कोई परेशानी नहीं। बहुत से लोगों ने कहा कि कर्जे थे, अल्लाह ने इसके जरिए से कोई और परेशानी थी दूर कर दिए। और दुरूद शरीफ के बारे में एक रिवायत आया कि जो आदमी 10 मुर्तबा सुबह को पढ़ता है, 10 मुर्तबा, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते इसकी भी मैं शफात करूँगा, जिम्मेदारी उठाई। ये नए लोग भी कम से कम तो नीयत करें कि 10 से कम सुबह शाम तो नहीं, इंशाल्लाह ज्यादा 100-100 करेंगे, लेकिन नहीं 10 तो से कम तो नहीं करेंगे, परेशानियां दूर हो जाती है। नबी अलैहिस्सलाम के पास एक आदमी के बारे में आया कि इसने ऊंटनी चोरी की है। क्या चोरी की है? ऊंटनी। दो गवाह पेश हो गए, जब गवाह पेश हुए तो नबी उसको माफ नहीं कर सकता है। नबी अलैहिस्सलाम ने उसके हाथ काटने का हुक्म सादिर किया। जब हाथ काटने के लिए लेने लगे तो वो कुछ जिक्र करता था, तो वो ऊंटनी बोलने लगी, या रसूलल्लाह इसने मुझे नहीं चुराया। कौन बोली? वो ऊंटनी बोली, इस आदमी ने मुझे। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसको वापस लाओ,
70 बदरी बा करके लाए। नबी अलैहिस्सलाम फरमाया तू क्या पढ़ता था, वो कहते हैं मैं ये दुरूद अल्लाहुम्म सल्ल अला मुहम्मदिन हत्ता ला यबका मिन सलावातिका शय व बारिक अला मुहम्मदिन हत्ता ला यबका मिन बरकातिका शय व सल्लम अला मुहम्मदिन हत्ता ला यबका मिन सलामिका शय। फरमाया मैंने देखा कि इतने फरिश्ते आए कि सारे गलियां भर दी। दुरूद शरीफ पढ़ लिया करो। ये मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह की वालदा गर्मे मुस्तुरात को बताओ रोजाना 5 लिखा है 5000 मुर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ा करती। हमारे मुस्तुरात बस दुनिया के काम करते हैं, उनको हम सिखाती नहीं है, घर में तालीम भी नहीं करते। तो जिक्र करो। हाँ, और मेरे प्यारे भाइयों ये बात जरूर के मखलूक खुदा पर रहम करो, अल्लाह इतने आसानियाँ पैदा करेगा इतना आसानियाँ। ये हदीस मुझे बहुत प्यारी लगती है, मन अरादा अन तुस्तजाबा दावतु अन तुक्शफा कुर्बतु फलयुफर्रिज अन मौसिरिन। जो आदमी ये चाहे कि अल्लाह उसकी दुआओं को कबूल करे, कौन नहीं चाहता है कि मेरी दुआ कबूल ना हो, हर आदमी चाहता और उसकी परेशानियों को दूर करे, दुआ कबूल करे। और किसी इंसान को तकलीफ में देखो पैर के नाराकशी ना करो, तो उसकी छोटी तकलीफ देगा अल्लाह 10 गुना तुमसे तकलीफों को दूर कर। और किसी के लिए तकलीफ देने का जरिया न बनाओ। मैं सियालकोट में था, वहाँ उर्दन में जब जा रहे थे, एक मस्जिद थी जिसमें मौला कमालुद्दीन मुजद्दद अल-फसानी के उस्ताद थे, वहाँ उसके नसीहतें लिखी हुई थी। वो एक नसीहत मैंने याद की, कुफर और शिर्क के बाद, कुफर और शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुना, सबसे बड़ा गुना दिल आजारी है। कुफर और शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुना, चाहे काफिर की हो चाहे मुस्लिम, किसी के दिल को धोखाना नहीं है। ये नशे में ना है कि मुझसे कोई पूछने वाला नहीं है। मुझे ये शेख सादी साहब की शेर बड़ी प्यारी लगती है, गर्बादानी जेर पाए हाले मोर, अगर आज तू चुविंटी पर ऐसे बहादुरी से पांव रखता है कि चुविंटी मुझसे किया, हम चनाने हाले तुस्त जेर पाए पीला, एक जात ऐसे है कि उसके मुकाबले में तू भी चुविंटी से ज्यादा नहीं है। मखलूक खुदा को तकलीफ ना दो, अल्लाह कभी तुम्हें परेशान नहीं करे। हर आदमी ये कोशिश करे कि किसी के तकलीफ का जरिया। अभी पीर साहब कहे घर में भी औरतों के साथ भी नरमी करो। आज तो ये हदीस तो मैं अजीब लगेगी, लेकिन कम से कम औरतों को हम बयान नहीं कर, लेकिन तुम्हें तो बयान करते हैं, तवज्जो से सुनो। हिदायत का शरा है अशरफुल हिदाया हमारे फिका, उसमें ये लिखा है, सारे साथी सुनेंगे इंशाल्लाह और अमल भी करेंगे। नबी अलैहिस्सलाम अपनी बीवी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह के घर में नफल नमाज पढ़ रही थी। बीवी थी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, बेवा थी, दूसरे खावन से एक बेटा एक बेटी, बेटे का नाम उमर, बेटी का नाम ज़ैनब। नफल पढ़ रहे थे, नफल पढ़ रहे थे, वो बेटा सामने से गुजर रहा था। नबी अलैहिस्सलाम ने हाथ के इशारे, जुबान पर तो आदमी नमाज भी नहीं कह सकता है कि मेरे सामने न गुजरो, लेकिन हाथ से इशारा किया कि नमाज के सामने। वो बच्चे को 7-8 साल के था, वो बच्चा रुक गया। थोड़ी देर के बाद वो बच्ची आ गई ज़ैनब, नबी अलैहिस्सलाम ने उसको इशारा किया, उसने ज़िद किया, गुजर गई। नबी अलैहिस्सलाम ने जब सलाम फेरा तो नाराज़ हो गया, नाक़िसतुल अक़्ल नाक़िसतुद दीन सवाहिब यूसुफ सवाहिब कुरसब यग़लिबनल किराम व यग़लिबहुन अल आम। खुलासा ये है कि औरतों तुम्हारा दीन भी कम है और अकल भी, तवज्जो है, ये बात सख्त है, कर लूँ या न कर लूँ। नबी अलैहिस्सलाम है बात नबी की, शरीफ आदमी पर औरत जोरावर होगी, और जो आदमी औरत पर जोरावर होगा नबी ने उसको कमीनों के लिस्ट में किया है। हम ब्रेत के औरत मेरे सामने बोल नहीं सकती, नबी ने उसको कमीना कहा है। हाँ, औरतों के साथ ज्यादती न करो। हाँ, तानवी साहब ने लिखा है, अल्लाह पाक सिफारिश करता है, अल्लाह सिफारिश करता है औरतों का, वह आशिरू हुन्ना बिल मारूफ, उनके भी खावंदों से सिफारिश के औरतों के साथ गुजारा करो। ये नहीं कि बीती नहीं कर, मतलब ये है कि दुनिया के कामों में उसको गुजारा करो।
घर वालों के साथ, पड़ोसियों के साथ। एक सहाबी ने कहा कि मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं अच्छा हूँ या बुरा हूँ? फरमाया, तुम्हारा पड़ोसी कहे कि तू अच्छा है, फिर अल्लाह के नज़दीक भी अच्छा है। तुम्हारा पड़ोसी कहे कि तू बुरा है, अल्लाह के नज़दीक भी ख़त्म। वो तो मेरे किरदार से, अखलाक से पता चलेगा। नबी वाले अखलाक, ये से, और हर काम को अल्लाह के लिए करना। हाँ, अल्लाह हम सब में ये सिफात पैदा। मेरे प्यारे भाइयों, इतना मोहब्बत से बात सुनी, मेरे दिल से आपके लिए दुआएं निकलता है। या अल्लाह, इस मजमे को किसी को भी महरूम न फरमा। अमीन कहो, हज़ारों मजमा है। या अल्लाह, हम सबको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन पर पूरा खुद भी अमल करने का और पूरी दुनिया में पिलाने के लिए हमें कबूल फरमा। एक दरख्वास्त है कि अभी बयान ख़त्म होती फौरन उठना नहीं है, कम अज़ कम ये तो दुआ तो आप कर सकते हैं। सारे तकाजे ज़रूरी है। हाँ, एक तो ये है कि जिन भाइयों ने 4 महीने नहीं लगाया, कम से कम दिल में तो नियत करे कि एक दफ़ा 4 महीने लगाना है। अल्लाह सब के लिए, और जितना जल्दी लगाओगे इतना अल्लाह पाक आसानियाँ पैदा करेगा। शैतान का एक धोखा यह है कि कहते हैं अभी नहीं, अभी। हाँ, फरमाते हैं हलाक हो गए वो लोग जो कहते हैं कि कल करेंगे। बस जो छलांग लगाएगा अल्लाह ज़ाया नहीं कर दिया। इब्राहिम अलैहि सलाम ने छलांग लगाया आग को गुलजार। यकीन करो, शैतान तुम्हें कहेगा छलांग लगाया, लेकिन अभी आज मैं माफ़ी चाहता हूँ तश्कील वालों से। 2 तकाज़े अभी हमारे इस शबी जुमे में बहुत अहम है, बाकी सारे अहम है, लेकिन ये 2 वक्ती तौर पर ये नहीं होंगे। तवज्जो सुनो, एक तो हमारे 16 नंबर हलके से इज्तिमा नहीं है, लेकिन बिरून के मेहमान इतने आए, हमें शुक्र अदा करना चाहिए। अरब आए हैं, अभी सऊदिया के अरब इधर बैठे हैं, मुख्तलिफ